जैसे आप लोगों को पता है मेरे पास डोमिनार गाड़ी है, तो उसका टायर पूरा चले गया है, तो हमने नया टायर मंगवाया है अमेज़ोन से, जो कि पिरेली एंजल सिटी का मॉडल है। तो आज हम उसका अनरैपिंग करेंगे, तो उसके लिए हमने लिया है कैंची। बस थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज करते हैं, फटाफट अनरैपिंग करते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हमने टायर का अनरैपिंग कर लिया है। तो ये हमने टायर मंगवाया है पिरेली एंजल सिटी 110/70 डोमिनार के लिए, स्पेशली मंगवाया हमने अमेज़ोन से। हमने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप लोग चेक कर सकते हो चाहिए तो। ठीक है, तो बाद में मिलते हैं गाड़ी पे फिट करने के बाद। तब तक के लिए थैंक यू। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है, लाइक भी ठोक दें। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हम लोग टायर शॉप, और जैसे आपको पता है इसका डबल स्टैंड नहीं है, तो इसको पिस्टन लगा के उठाया गाड़ी सामने का टायर। तो तब तक गाड़ी का टायर निकाल लेंगे, तब तक आप लोग वेट करो। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, टायर फिट हो गया और उसका एयर लीकेज का चेक भी हो गया। तो आप लोग ऐसे देख सकते हो, तो टायर फिट हो गया। वाह यार, क्या दिख रही है गाड़ी की टायर, पिरेली एंजल सिटी। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए बाय।